अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि हमारे पास एक डीसी मोटर है और इस डीसी मोटर पे मेरी काफ़ी सारी वीडियोस बनी हुई हैं। काफ़ी सारे दोस्तों का ये सवाल होता है कि इस डीसी मोटर को हम अपने घर की वॉशिंग मशीन में लगा के किस तरह चला सकते हैं। दोस्तों, इस डीसी मोटर को वॉशिंग मशीन में लगाकर चला तो आप सकते हैं, लेकिन आप इससे पूरा फ़ायदा नहीं ले सकेंगे। दोस्तों, इस मोटर के मैक्सिमम एम्पेयर 10 होते हैं, लेकिन अगर आप इसे वॉशिंग मशीन में लगाकर इस्तेमाल करेंगे तो इसके एम्पेयर 15 तक पहुंच जाते हैं। दूसरी बात यह कि वॉशिंग मशीन में 1 वे 2 वे होता है और इस मोटर को 1 वे 2 वे में चलाना एक मुश्किल काम है। उसके लिए एक पूरा सर्किट बनाना पड़ेगा, आपको 3 रिले लगाने पड़ेंगे। और अगर ये सब करके आप अपनी वॉशिंग मशीन को चला भी लेते हैं तो भी इस मोटर की पावर जो है इतनी ज़्यादा नहीं है कि ये आपके वॉशिंग मशीन के ऊपर सही तरह से वर्क करे। तो किस्सा मुख्तसर ये है दोस्तों कि इस मोटर को वॉशिंग मशीन पे आप लगाकर प्रॉपर काम नहीं ले सकते, काम चला सकते हैं। अगर आपको प्रॉपर काम लेना है, वॉशिंग मशीन को अपने बैटरी पर चलाना है, तो उसके लिए आपको इन्वर्टर चाहिए। इस तरह का आप 1000 वाट का इन्वर्टर लेके आप अपने वॉशिंग मशीन को बैटरी के जरिए चला सकते हैं। इस इन्वर्टर को आप बैटरी से कनेक्ट करके इसके जरिए आप मशीन चलाएं और बैटरी को सोलर से कनेक्ट कर दें, तो इस तरह जो है आप सारा दिन इस इन्वर्टर के जरिए अपने घर की वॉशिंग मशीन चला सकते हैं, वो भी मुफ्त में। दोस्तों, आप बिजली के बिल की बचत के लिए इस मोटर को वॉशिंग मशीन में लगाना चाहते हैं ना, तो आप इस इन्वर्टर के जरिए भी बिजली के बिल की बचत कर सकते हैं। आपके घर में अगर सोलर सिस्टम लगा हुआ है और आप बड़ा इन्वर्टर नहीं लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं सस्ते में आपका काम हो जाए, तो इस तरह के इन्वर्टर मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। जैसा कि ये 1000 वाट का इन्वर्टर है यूनिपेक कंपनी का, तो ये इन्वर्टर की प्राइस तकरीबन 1500 रुपये है। 1500 रुपये में ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इसी में अगर आप अच्छी ब्रांड के लेंगे, जिस तरह से शोर वगैरह है, तो उसमें जो है आपको थोड़ा सा रेट ज़्यादा देना पड़ेगा। 3000 का मिलेगा, 2500 का मिलेगा। इस तरह से इसके अलग अलग मुख्तलिफ रेट होते हैं। जितनी अच्छी ब्रांड के आप इन्वर्टर लेंगे उतना अच्छा रेट होगा। मैक्सिमम 3000 में आपको अच्छा इन्वर्टर मिल जाता है और इस इन्वर्टर पे आप सारा दिन अपनी मशीन को चला सकते हैं। ऑलरेडी मेरे बहुत सारे कस्टमर इस इन्वर्टर के ज़रिए अपनी वॉशिंग मशीन को चला रहे हैं और काफ़ी टाइम से चला रहे हैं। उनकी मशीन में कोई ख़राबी नहीं आ रही है। ये मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ, थ्योरी की बात नहीं कर रहा हूँ। प्रैक्टिकल में ये इन्वर्टर जो है, इस इन्वर्टर पे जो अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस इन्वर्टर के जरिए काफ़ी सारे हमारे जो कस्टमर हैं वो अपने घर की वॉशिंग मशीन को चला रहे हैं सोलर पैनल के जरिए, और उनकी मशीन में अभी तक कोई फाल्ट नहीं आया है। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यही है दोस्तों कि आपको ज़्यादा झमेले में नहीं पड़ना है। डीसी मोटर या डीसी वॉशिंग मशीन, आपने अपने घर की वॉशिंग मशीन को डीसी पे चला सकते हैं। सिर्फ एक आपने इस तरह का इन्वर्टर लगा लेना है और बस आपका काम हो जाना है। सो फाइनली दोस्तों, मेरी आज की ये वीडियो यहीं तक थी। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।